इनकम है अल्हम्दुलिल्लाह 6 से 7 लाख हमारी जो है ना मंथली है। 6 से 7 लाख जी माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सारे दोस्तों को मेरे इस चैनल विलेज लाइफ विद सफदर में खुश आमदीद। दोस्तों क्या हाल है, उम्मीद करता हूँ आप खैर खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वड़ैच डेयरी फार्म और उसके जो मैनेजमेंट जो लड़का संभाल रहा है, जितनी ही उसकी एज छोटी है उसका तजर्बा इतना ही ज़्यादा है। आइए उससे सारी तफसील जानते हैं, उससे बात करके, और ये भी जानते हैं कि ये फार्म स्टार्ट किए हुए उन्हें कितना अरसा हो गया है और वो किस तरीके से मैनेज कर रहे हैं, और इनका ये फार्म अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है और कामयाब है। ये सारी तफसील जानते हैं इस भाई से बात करके। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम जनाब क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप सुनाएं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जनाब, सबसे पहले तो आप अपना नाम बताएं। मेरा नाम सिकंदर वड़ैच है जी। अच्छा सिकंदर साहब, आप अपने इलाके का नाम बताएं। हमारे गांव का नाम 75 जनूबी है जी। ठीक है। सरगोदा हमारा ज़िला है। ठीक हो गया। ठीक है, तहसील भी सरगोदा है। ठीक हो गया जी। अच्छा सिकंदर साहब, आप अपने फार्म का ज़रा तारफ़ करवाएं कि ये फार्म आपका अपना है या इसमें कोई आपका शराकतदार भी है? बेसिकली हमारे फार्म का नाम है वड़ैच डेयरी फार्म जी। ठीक है। तो ये मेरे चाचू का है। ठीक हो गया। ठीक है, तो चाचू हमारे पहले बेवरेज का काम करते थे। ठीक है। ठीक है। ठीक है। तो फिर जब वो इस फील्ड में आए, फार्मिंग के फील्ड में, तो मैं चाचू के साथ मैनेजमेंट का काम करता हूँ। ठीक हो गया। मैनेजमेंट करता हूँ। ठीक है। ठीक हो गया। बेसिकली है मेरे चाचू का है। हम मिल के काम करते हैं। आप मिलकर मैनेज जी, कर मिल रहे के हैं। जी। अच्छा सिकंदर साहब, आप ये बताएं ये काम आप कितने अरसे से मैनेज कर रहे हैं? मैं तकरीबन ये काम मैनेज कर रहा हूँ, मुझे मैनेज करते हुए 3 साल हो गए हैं। ठीक हो गया जी। अच्छा, ये डेयरी फार्मिंग वाला काम करने का आपको शौक़ कैसे पैदा हुआ? हाँ, ये आपने सवाल बहुत अच्छा किया जी। डेयरी फार्मिंग वाला बेसिकली हम पहले, जैसे आपको पता है, हमारे यहाँ जट हजरात जो हैं वो भैंसों का शौक़ रखते हैं। जी बिल्कुल। तो पहले हमने भी भैंसें रखी हुई थी। ठीक है। 20-25 भैंसें थी। ठीक है। शुरू से, जैसे गाँव में देहाती सतह पे लोग रखते हैं सारे। तो चाचू बेवरेज का काम करते थे। ठीक है। वो ना सरगोदा एक बंदे को मिले जिसका नाम है असलम खरड़। ठीक हो गया। ठीक है, 47 चक के पास। उसने बोला कि यार बात सुनो, तुम कौन सा काम कर रहे हो, तुम ज़मींदारों वाला काम करो, जिस तरह जो हमारा किसानों का सही काम है फार्मिंग, इसे और यानी कि आप जदीद कर लें। ठीक है। तो वहाँ से फिर चाचू को शौक़ पैदा हो गया। ठीक है। चाचू ने सोचा कि मैं अब ये काम करूँगा, अपना जो हमारा है हम फार्मिंग करेंगे। ठीक है साहब, आप ये बताएं जब से ये काम आपने शुरू किया है, जी जी, आपने अपने काम को बेहतर किस तरह बनाया है? बिल्कुल। पहले हमने रखा था ये फार्म, हमने शिफ्ट कर लिया था, यानी डेरे से हमने अपने गांव में शिफ्ट कर लिया था। ठीक हो गया। ठीक है। 10 हमने गायें रखे थे। तो वो आपको पता है, कोई भी काम स्टार्ट लेना, किसी भी काम का स्टार्ट लें, छोटे पैमाने से स्टार्ट करना चाहिए। बिल्कुल। ठीक है। हमने 10 गायें रखी थी। ठीक है। यहाँ से ही ली थी, अपने इलाके से ही। ठीक है। ठीक है, क्रॉस गायें थी वो। तो फिर आस्ता आस्ता वहाँ आपको पता है कि जानवर के अफजाइश के लिए, उसके बेहतरीन प्रोडक्शन के लिए जगह की ज़रूरत होती है। बिल्कुल। जगह सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है फार्मिंग में। बिल्कुल। ठीक है। अगर जानवर आपके जितने भी जी, जगह नहीं ठीक, तो वो आपको सही अपनी प्रोग्रेस नहीं देंगे जी, आपके फार्म ग्रो नहीं होगा। तो हम यहाँ डेरे शिफ्ट हो गए अपनी उसी जगह पे। यहाँ आके हमने बिल्डिंग बनाई फार्म की, ये शेड वगैरह, फुहारे वगैरह। यहाँ मेन मसला था लाइट का। ठीक है। तो हमने लाइट का फिर वो सोलर लगवाया। ठीक है। तो हम यहाँ शिफ्ट हो गए इसे बेहतर करने के लिए। ठीक है। यहाँ आके हमें बहुत मज़ा आया जी, ज़बरदस्त, खुली जगह पे। अच्छा, इस वक्त आपके फार्म में कुल कितने जानवर हैं? तकरीबन इस वक्त हमारे फार्म में जो बड़ी गायें हैं वो 55 उनके तादाद है। ठीक है। 50 से 55 तक। ठीक है। तो और इनके बच्चे कितने हैं? इनके बच्चे जो हैं वो डिफरेंट लेवल्स पे हैं। ठीक है। कुछ बिल्कुल छोटे जानवर हैं जिसे आप बच्ची वगैरह कहते हैं, बच्चे। ठीक है। तो बछड़ा, कुछ बड़ी हैं बच्ची हैं। ठीक है। ठीक है। तो उनकी तकरीबन तादाद वो इस तरह ना कि जो बछड़े हैं ना वो हम नहीं रखते, वो हम सेल कर देते हैं। जी, हम सेल कर देते हैं। अच्छा, वो कितनी उम्र के आप बछड़े सेल करते हैं? वो जब भी तकरीबन पैदा होने के 10 दिन बाद, 15 दिन बाद हम सेल कर देते हैं। ठीक है। जी, यहाँ हमारे पास लोग आते हैं, हम सेल कर देते हैं।
ठीक है। पास जो गाय जो है जी, ये किस नस्ल की हैं? हमारे पास क्रॉस गाय हैं जी, फ्रीजियन और जर्सी? हाँ जी, जर्सी क्रॉस है जी, क्रॉस है। ठीक हो गया। अच्छा, ये सारी गायें आपने लोकल खरीदी हैं या इंपोर्ट की हैं? ये इंपोर्ट नहीं की, हमने यहाँ से ख़रीदी हैं ठीक है जी, अपने इलाके से ही, आसपास मुख्तलिफ़ ज़िला से हमने ये ख़रीदी हैं, मुख्तलिफ़ शहरों से। अच्छा, माशाल्लाह जितना अच्छे लेवल का आपका शेड है, जी। इस लेवल के लोग मोस्टली इंपोर्टेड गाय जो वो प्रेफर करते हैं, हाँ तो जी। आपने लोकल गाय क्यों प्रेफर की? भाई आपको पता है हमारे इलाके का, जी ठीक है, हमारा यहाँ टेम्परेचर, ये जो काऊ फार्मिंग है ना, इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ इनका टेम्परेचर मेंटेन करना होता है। बिल्कुल ठीक है, अगर इनका टेम्परेचर मेंटेन नहीं ना, ये गर्मी करती हैं। बिल्कुल ठीक है, तो हमने सोचा कि हम क्यों अपना लॉस करें, हम नहीं इनका माहौल दे पा रहे, ठीक है तो हमने सोचा कि हम क्रॉस रखते हैं। ठीक है ठीक है, वो उनकी एवरेज भी तकरीबन ठीक है। ठीक है। हमारे यहाँ ये जो गायें हैं 20 से 25 लीटर तक इनकी एवरेज है एवरेज है जी, इससे ज़्यादा भी है, लेकिन एवरेज अगर हम सारे फार्म की अगर नोट करें 20 लीटर है 20 लीटर जी। बहुत अच्छी एवरेज है जी। अच्छा, आपके पास जो इन क्रॉस गायें जो हैं, इनमें ज़्यादा से ज़्यादा कितनी मिल्क कैपेसिटी पर एक गाय गई है? हमारे पास जो मैक्सिमम जिसकी वो 35 लीटर तक गई है। 35 लीटर तक गई है। ठीक हो गया। सिकंदर साहब, आप ये बताएं एक अच्छे जानवर की पहचान क्या होती है और जानवर खरीदते हुए कौन सी चीज़ों को ज़हन में रखना चाहिए? भाई बात ये है ना कि हम जब भी जानवर खरीदते हैं, पहले हम देखते हैं कि इसकी एज क्या है। ठीक है। ज़्यादा बूढ़ी गाय ना हो। ठीक है। ठीक है, पहला सुबह हो या दूसरा सुबह। ठीक है। ठीक है, मैक्सिमम इससे ऊपर नहीं हम खरीदते। ठीक है। ठीक है, वो जानवर के फेस से भी पता चल जाता है ठीक हो गया कि ये कितने सुबह सू चुकी है। ठीक हो गया। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं इसकी नस्ल कौन सी है। ठीक है। ठीक है, और वो नस्ल देखने से पता चल जाता है कि इसमें जर्सी कितनी है और फ्रीजियन कितनी है। सही। और कुछ के अंदर साहिवाल का भी है, ठीक है। तो कुछ चोलिस्तानी नस्ल की भी हैं। अच्छा, जो लोकल नस्लें हैं साहिवाल और जो चोलिस्तानी आप बता रहे हैं, ये कामयाब है? साहिवाल की मिल्क कैपेसिटी कम है। ठीक है। मिल्क कैपेसिटी उसकी कम है। ठीक है। वो दूध देती है, बहुत कम देती है उसका, तकरीबन मैंने तो ये देखा है कि मैक्सिमम वो 10 से 12 लीटर तक दे सकती है। ठीक है। चोलिस्तानी की मिल्क कैपेसिटी ज़्यादा है। ठीक है। वो 20 लीटर तक जाती है, 20 से ऊपर भी चली जाती हैं। वो तो डिपेंड करता है आपकी केयर पे। ठीक है। ठीक है, अगर आप केयर ना करें तो मैं नहीं समझता कि गायें दूध दे ज़्यादा, कोई भी गाय है। अच्छा जनाब, आप ये बताएं, आप इन जानवरों को आजकल कौन सा चारा दे रहे हैं और सारे साल का क्या शेड्यूल है आपका? हाँ, बहुत अच्छा सवाल किया भाईजान आपने। हमारा सारा साल ही जो है ना, साल में तकरीबन 2 माह जो सर्दी के होते हैं जी, वो चिकंदर के मौसम में हम चिकंदर इन्हें डालते हैं। चकंदर का साइलेज? जी, चिकंदर का साइलेज। ठीक है। वेरी गुड। तो वैसे तो हम इन्हें मक्की का साइलेज जो है ना वो डालते हैं। ठीक है। 20%, 15 से 20% तक हम इन्हें सब्ज़ चारा भी देते हैं। ठीक है। ठीक है, ये सारा साल आप सब चारा साथ? जी, सारा साल। ठीक है। सारा साल हम इन्हें देते हैं। ठीक है। क्योंकि वो आपको भी पता होगा कि जानवर के स्टोमक के लिए, ठीक है, तो स्टोमक के लिए ना 20% सब्ज़ चारे की ज़रूरत होती है। सही। जी, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। अच्छा, इस वक्त आपके फार्म में कुल कितने मिल्किंग जानवर हैं? हमारे फार्म में इस वक्त तकरीबन मिल्किंग जानवर जो हैं वो 30 हैं। 30 हैं जी, तो 30 से 32, 32, 33, 34 इतने हैं। ठीक है जी। अच्छा, ये बताएं इस वक्त आपके जो 30 जानवर हैं ये कुल कितना दूध दे रहे हैं? हाँ जी, जो 30 जानवर हैं वो तकरीबन उनकी मिल्क प्रोडक्शन है 400 से लेके 450 लीटर तक पर डे की? जी, पर डे। ठीक है। तो आपके फार्म जो ये आप जो 55 जानवर बता रहे हैं, जी, जी। इनकी मैक्सिमम कितनी प्रोडक्शन गई है? हमारी जो 55 बेसिकली भाई बात ये है ना कि कुछ जानवर प्रेग्नेंट होते हैं, उन्हें हम छोड़ देते हैं, रेस्ट पे होते हैं। ठीक है, ऐसी बात है। तो हमारी जो एवरेज है वो 500 लीटर तक गई है। ठीक है जी, 500 से 10 लीटर ऊपर हो जाए, नीचे हो जाए, ये मैं कह सकता हूँ। ठीक है जी। अच्छा, आपके पास इन जानवरों को पानी पिलाने का क्या निज़ाम है? पानी हमने इनके वो अंदर रखे हुए हैं, टैंक रखे हुए हैं। ठीक है। जिसे हम वो पानी वाली कुरली भी कह सकते हैं। ठीक है। हम तो यही कहते हैं।
तो हमने लोहे के टैंक भी रखे हैं, वो जिसकी चादर के बने होते हैं, उन्हें हम एक जगह से दूसरी जगह भी शिफ्ट कर लेते हैं अगर वो जगह मौजूद ना हो तो। ठीक हो गया जी, तो हम वो भर के रखते हैं क्योंकि इन्हें वंडा भी डालते हैं, ठीक है साइलेज खाती हैं, इनके ये पानी फिर ज़्यादा पीती हैं। ठीक है तो पानी तो बहुत ज़रूरी है, पानी पे हम कंप्रोमाइज़ नहीं करते कभी भी, वो पानी डाउन ना हो उन टैंकों में। सही जी।